Now we already discussed the concept related to the string literals. String literal mein we discussed ki there are two types of literals available. One is a single line literal and another is the multi line literals. That comes across the multiple lines, comes under the multi line literals. And when we are using multi line literals, we have to use the backslash symbol if we want to write something in the multiple lines. This is the third line, triple quotes. When we are enclosing anything in the triple quotes, that comes under the multi-line comments also. And when we are writing everything in the single line with double quotes or the single quote, that comes under the single line literal. Now moving towards to the numeric literals, all the integer type of values comes under the numeric literals. Numeric literals are of integer, INTE, comes under the numeric literals category. इसमें आपके integer भी होते हैं जिसमें signed value यानी कि plus and minus both include होंगी. Floating literals and number with decimal part and complex जो हम expressions में हम use करते हैं, ax plus b iota, all these things comes under the complex literal category. Now next. These are the integer literals, decimal forms from 0 to 9. This we will discuss in the detail, how we can convert our decimal number digits into the octal form, and these are, and after that we can convert it to the hexadecimal form. These are the only the number conventions that we are using. After completing the numbers from 0 to 9 and after a certain limits, the computer automatically will convert that thing into the octal form, and after that it will convert into the hexadecimal form. These are the basic number systems that we will discuss in the chapter 3 in detail. And if we want to get the any number octal value, then we can use the function for that. There is a function in the Python, OCT, ऑक्टल नंबर इफ आई वॉन्ट, बिकॉज इसमें आपके जो ऑक्टल नंबर में होते हैं, इसमें सिर्फ नंबर्स आपकी जो वैल्यूज होती हैं 0 टू 9 तक होती हैं. तो इफ आई वॉन्ट टू नो द ऑक्टल नंबर ऑफ एनी डिजिट्स, आई जस्ट हैव टू स्पेसिफाई दैट नंबर इन दैट फंक्शन एंड देन इट विल शो मी द ऑक्टल वैल्यू ऑफ दैट नंबर. ये नंबर सिस्टम्स होते हैं जो आपके कंप्यूटर में चीज़ों को कन्वर्ट करने में आपकी हेल्प करते हैं. When you are using the octal number, it will begin with the zero and after that it will use the O alphabet and after that it will show the octal value. Suppose अगर मैंने कोई और number लिखा, क्योंकि octal number का मतलब होता है कि it will comprise only 0 to 7, only 8 digits it will occupy. अगर मुझे 8 का करना है तो यहाँ पर वो उसका कुछ और number conventions show करेगा जो computer की memory में different form में. If I want to know the value of hexadecimal, किसी भी digits का hexadecimal है, इसकी number conventions होती हैं hexadecimal की, कि 0 to 9 तक it will show the value as it is and after 9 onwards 10 to 15 it will show the values in the form of alphabet. That means अगर 10 है तो then it will show the value A, अगर 11 है then it will show the value B, 12 C, 14 डी, 14 ई और एफ. तो यहाँ पर आपका हेक्साडेसिमल का मतलब होता है कि यहाँ पर आपके टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स दैट विल ऑक्यूपाई और इट विल स्टोर 0 टू 15 तक नंबर्स को आपका स्टोर करके चलता है. ऑक्टल का मतलब होता है ओनली 8 डिजिट्स इट विल स्टोर. तो 8 डिजिट्स में डिफरेंट उन डिजिट्स को कैसे रिप्रेजेंट कर रहा है वो ऑक्टल है. हेक्साडेसिमल का अपना नंबर सिस्टम अपना अलग है, उसमें आपका 0 टू 15 तक नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है और उसके बाद उसकी अपनी कन्वेंशन है वो कैसे रिप्रेजेंट करें. और जब भी वेन एवर वी आर यूजिंग रिप्रेजेंटिंग हेक्साडेसिमल नंबर को, अगर हमने प्रिंट करना है तो उसका फर्स्ट 0 स्टार्ट होगा और आफ्टर दैट इट विल यूज एक्स सिंबल टू रिप्रेजेंट द हेक्साडेसिमल फॉर्म ऑफ एनी न्यूमरिक लिटरल. उसके बाद अगर मुझे अगर फाइंड आउट करना है तो देर इज अ फंक्शन हेक्साडेसिमल. सपोज इफ आई वॉन्ट टू नो द वैल्यू ऑफ 6 कि वो हेक्साडेसिमल में कैसे रिप्रेजेंट होता है, तो देन यू कैन यूज 0 x एंड देन
वो डिजिट, क्योंकि एज इट इज 0 to 9 तक वो वैसे ही रहेगा. एंड आफ्टर दैट इफ आई वॉन्ट टू नो द वैल्यू ऑफ 14, तो 14 को यहाँ पर रिप्रेजेंट करेगा वो ई से वो रिप्रेजेंट करेगा, क्योंकि इसके जो कन्वेंशन इन्होंने रूल सिस्टम फॉलो किया हुआ है वो 0 to 9 एज इट इज, जैसे नंबर है 0, 1, 2, 3, 4 एंड 9 ऑनवर्ड्स इट विल शो द वैल्यू इन द फॉर्म ऑफ अल्फाबेट्स. तो 16 वैल्यूज तक का ही आपका नंबर सिस्टम को ये सपोर्ट करता है. तो उसकी रिप्रेजेंटेशन सिर्फ यही है. आपका हेक्सा डेसिमल नंबर सिस्टम वो है जो हम एज ए ह्यूमन बीइंग उन चीज़ों को समझते हैं एंड वी आर राइटिंग एवरीवेयर, तो वो डेसिमल नंबर सिस्टम की कैटेगरी में आता है. 0 to 9 की कॉम्बिनेशन से ही बाकी सारे डिजिट्स भी फॉर्म करते हैं, क्योंकि इस डेसिमल नंबर सिस्टम में वी आर बेसिकली यूजिंग 10 डिजिट्स. 0 भी इंक्लूडेड है एंड 9 भी इंक्लूडेड है, तो टोटल आपके 10 डिजिट्स होते हैं. दैट इज़ व्हाई इट इज़ टेकिंग द बेस 10. लेटर ऑन इन द थर्ड चैप्टर डेटा रिप्रेजेंटेशन वी विल डू इन डिटेल हाउ वी कैन कन्वर्ट द डेसिमल नंबर सिस्टम इनटू द ऑक्टल नंबर सिस्टम और इन द हेक्साडेसिमल फॉर्म. यहाँ पर ऑक्टल नंबर सिस्टम में वी आर यूजिंग ओनली द 7 डिजिट्स विच आर 0 to 7, सिर्फ ये उसी की रिप्रेजेंटेशन के लिए. तो उसमें बिकॉज वी आर यूजिंग ओनली 8 डिजिट्स, 0 and 7 both are included. That is why we are using the base 8. And in the hexadecimal form, we are using the digits from 0 to 9. And after that, we are using the different alphabetical nomenclature to represent those digits. तो वो आपका इस form में आता है. Either you can use the small a or 2. ये hexa, ये different आपका computer में पीछे internally conversion system उन्होंने फिक्स किया हुआ है, और उसमें आप वो कैसे डिराइव करते हैं वो हम थर्ड चैप्टर में डिटेल में करेंगे. तो जब भी ये चीज़ें इस फॉर्म में रिप्रेजेंट होती हैं तो ये सारी किस कैटेगरी में आती हैं, इंटीजर लिटरल की कैटेगरी में आती हैं. उसके बाद यहाँ पर इंटीजर लिटरल में फ्लोटिंग लिटरल्स भी आते हैं. ये सारे के सारे जो अभी हमने किए इंटीजर लिटरल, ये सारा न्यू. बोलो बेटा. मैम पिछले स्लाइड पर जाना. मैम इसमें आपने बताया 3 तरह के फॉर्म्स होते हैं, राइट? तो डेसिमल फॉर्म, ऑक्टल फॉर्म, हेक्साडेसिमल फॉर्म. मैम ऑक्टल और हेक्साडेसिमल का यूज क्या होता है, हम उसे यूज क्यों करते हैं? हम यूज नहीं करते हैं, बेसिकली कंप्यूटर सिस्टम उसको रिप्रेजेंटेशन के लिए यूज करता है. अगर एक सर्टेन लिमिट तक उसकी रीच, जो उसकी लिमिटेशन है वो अगर कंप्लीट हो जाती है, देन विल ऑटोमेटिकली इट विल कन्वर्ट दैट थिंग इनटू द ऑक्टल फॉर्म और इन द हेक्साडेसिमल फॉर्म. इसको आप और कर सकते हो कि जैसे हमारा 32, मैंने स्टार्टिंग में एक आपको इन ETOs में आपको बताया था 32 बिट और 64 बिट का डिफरेंस क्या होता है. जब हम विंडोज़ का एनवायरनमेंट लेते हैं तो विंडोज़ में आपने सबसे पहले अपनी विंडोज़ को आप चेक करने के लिए क्या करते हो, तो सबसे पहले इसका फुल एक कमांड है DXDIAG. इस कमांड से आप अपने कंप्यूटर का कॉन्फ़िगरेशन चेक कर सकते हो कि मैं विंडो का कौन सा बिट यूज़ कर रहा हूँ, और उस बिट के अकॉर्डिंग ही आपका ये नंबर सिस्टम फॉलो करता है. तो अभी आपको यहाँ पर ये थोड़ा सा कमांड टाइम लेती है टू डिस्प्ले दैट थिंग डायरेक्टिव एक्स. तो यहाँ पर इसमें बताया हुआ कि मेरा जो विंडो 10 है वो 64 बिट का है. तो 64 बिट में और 32 बिट में डिफरेंस क्या होता है, वो इन्हीं चीज़ों का होता है, ऑक्टल फॉर्म और हेक्साडेसिमल के लिए. तो अब मैं आपकी क्लास को थोड़ा सा स्विच करती हूँ, सो दैट जिन स्टूडेंट्स ने बिफोर वोकेशंस अगर नहीं किया हुआ है तो उससे रिलेटेड दे कैन एक्सप्लोर द कॉन्सेप्ट. ये उस चीज़ के लिए 32 और 64 बिट के लिए. तो वीडियो देखने के मुझे इससे नॉर्मली हमारा यही है. अब मैंने यहाँ पर ये था, एक मिनट, कंप्यूटर साउंड, आई हैव टू शेयर माई स्क्रीन अगेन so that you will be able. I'm sharing my screen again so that I can on the computer audio option. Computer hardware and software can come in 32 or 64-bit versions. The difference between a 32-bit and a 64-bit is the way that it handles memory. The bit size refers to the memory that it can address.
A 32-bit system can reference 2 to the 32nd power bytes of memory, which equals to about 4 gigabytes. However, a 64-bit system can reference 2 to the 64th power bytes of memory, which equals to about 16 exabytes, which is 4 billion times more memory than a 32-bit. Now, that number is so huge that it's virtually unlimited, because we will never need to use that amount of memory. So in a computer, in order for data or a program to run, it needs to be loaded into RAM first. So the data is stored on the slower hard drive, and from the hard drive, it's loaded into the faster RAM. And once it's loaded into RAM, the CPU can now access the data or run the program. Now, in a 32-bit system, since the maximum amount of memory that it can support is 4 gigabytes, it may not be enough to hold all the data that the CPU needs to make the computer run as fast as possible. And when this happens, then some of the data has to be kept on the slower hard drive to compensate for the low memory. So instead of data going from RAM to the CPU, it has to do extra work by going back to the slower hard drive. And when this happens, it slows down the computer. But in a 64-bit system, it's able to store a lot more memory than 4 gigabytes, which means that more data can be stored into the faster RAM than on the slower hard drive. And because it can store more data into RAM, the computer is able to run a lot faster. So in a nutshell, this is why a 64-bit system is faster than a 32-bit system. अब इस वीडियो में आपको ये आइडिया लगा कि इतने सारे जो आपके नंबर सिस्टम्स होते हैं 64 बिट्स में कन्वर्ट करने के लिए हमें सारे के सारे नंबर सिस्टम्स चाहिए होते हैं, क्योंकि वो आपकी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को ट्रांसलेट करते हैं। कंप्यूटर को सिर्फ 0 और 1 की फॉर्म में इन्फॉर्मेशन समझ आती है और वही सारी चीज़ें आपकी कन्वर्ट होती रहती हैं। कुछ डिजिट्स की फॉर्म में होती हैं डेसिमल नंबर सिस्टम में, उस लिमिटेशन से आगे जाते ही आपका दूसरा आपका ऑक्टल नंबर सिस्टम आपका शुरू हो जाता है, जो आपकी इन चीज़ों को बाद में लेटर ऑन और कन्वर्ट करता है, क्योंकि आप बिट्स ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। तो बेसिकली ये सारे नंबर सिस्टम हैं जो आपकी चीज़ों को कॉम्पैक्ट साइज में और आपकी फास्टर एग्जीक्यूशन में हेल्प करते हैं कन्वर्ट करने के लिए। तो नंबर सिस्टम का सिर्फ यही यूज़ है कि आपकी जितनी बिट्स हैं, जितनी इन्फॉर्मेशन है, उसको वो कन्वर्ट कर दें, क्योंकि ऑक्टल नंबर सिस्टम भी नंबर की फॉर्म में होता है, इसलिए बाद में उसको बाइनरी में बोलो बेटा दोबारा बोलो, ये वैल्यूज ही हैं। सुनाई नहीं दे रहा बेटा, सुनाई नहीं दे रहा। तुम्हारी वॉइस में थोड़ा सा डिस्टरबेंस हो रहा है कनेक्टिविटी के लिए। तो नॉर्मली हमारी जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है हम उसको नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करते हैं ताकि हमारी चीज़ें उतनी इजीली ट्रांसफ़र हो सकें। तो और क्योंकि कंप्यूटर को सिर्फ यही चीज़ें समझ आते हैं और वो नंबर्स की फॉर्म में वो कन्वर्ट करना ईजी होता है, एक सर्टेन बियॉन्ड लिमिट के बाद हम दूसरा नंबर सिस्टम कंप्यूटर ऑटोमेटिकली कन्वर्ट करता है। यू डोंट हैव टू पुट एक्स्ट्रा एफर्ट टू कन्वर्ट इट इनटू डिफरेंट थिंग्स, और बाद में वो आपका 0-1 की फॉर्म में कन्वर्ट करता है। तो दीज आर द बेसिकली डिफरेंट नंबर सिस्टम्स जो आपकी कन्वर्जन में आपकी हेल्प करते हैं। बाद में डिटेल में हम करेंगे कि कैसे वी कैन कन्वर्ट, सपोज समथिंग कंप्यूटर हैज कन्वर्टेड समथिंग इनटू द हेक्साडेसिमल फॉर्म एंड इफ़ वी वांट टू कन्वर्ट इनटू द बाइनरी फॉर्म हाउ वी कैन कन्वर्ट इट और हाउ द कंप्यूटर इज कन्वर्टिंग इनटू द बाइनरी फॉर्म। मैम बोलो बेटा। मैम ये हेक्साडेसिमल एंड ऑक्टाडेसिमल जो है, मतलब देयर आर लाइक टेबल्स फॉर दैट? नहीं, नंबर्स हैं ये। कंप्यूटर्स अपने आप ही हर वर्ड को, हर लेटर को हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम और ऑक्टल नंबर सिस्टम में कन्वर्ट कर देता है। तो मैम ये ओ जीरो
x6 is that 0 मतलब 0th row 6th ऐसे है कुछ? ये उसकी सिर्फ इसका रिप्रेजेंट करने का वे है कि जब हेक्साडेसिमल होगा कोई भी नंबर तो उसको वो 0 और x की फॉर्म में रिप्रेजेंट करे. x स्टैंड्स फॉर हेक्साडेसिमल, 0 न्यूमरिक है उससे पहले, तो सिर्फ उसकी रिप्रेजेंटेशन है. ऑक्टल के नंबर की सिस्टम की रिप्रेजेंटेशन सिर्फ यही है. कंप्यूटर में जितना ज़्यादा इंफॉर्मेशन हो, जितनी फास्टर करोगे, तो एक सर्टेन लिमिट के बाद, डेसिमल नंबर सिस्टम की एक लिमिट क्रॉस होने के बाद, ऑटोमेटिकली इट विल कन्वर्ट योर वर्ड्स और लेटर इनटू द अनदर नंबर सिस्टम. वो सब पीछे उसका रोबी टाइप का फॉर्म हो, एग्जीक्यूशन में तो कोई फर्क नहीं आएगा ना? नहीं, तुम्हारी नहीं, ये पीछे सब कुछ इंटरनली करता है बेटा. कंप्यूटर पीछे इंटरनली करता है अपने दूसरे नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करने के लिए. एंड इन दैट चैप्टर वी विल लर्न कि हाउ, सपोज समथिंग इज इन द फॉर्म ऑफ ऑक्टल, इफ यू वांट टू कन्वर्ट दैट थिंग इनटू द डेसिमल नंबर सिस्टम सो दैट वी कैन अंडरस्टैंड इट कि हाउ द कंप्यूटर, उसने जो वर्ड लिखा है या चीज़ें रिप्रेजेंटेशन की हैं वो क्या है, तो उसको हम डेसिमल फॉर्म में भी कन्वर्ट करके चेक कर सकते हैं. वी कैन चेक कि उसने सपोज समथिंग computer has written in the hexadecimal form, how we can convert into the binary form so that hum check kar sakte hain ki computer kaise understand kar raha hai. to ye different number system wo follow karta hai to convert your information into the number system and later on it will convert into the binary form, kyunki computer ko aur language samajh nahi aati, that is why it is using so many number system to convert your information into computer understandable form. to ye number system sirf usi ke liye use hote hain. ये सारे इंटीजर्स की कैटेगरी में आते हैं. अगर मुझे कोई वैल्यूज को फिक्स करना है, लिटरल्स क्या होते हैं, कांस्टेंट वैल्यू, इफ आई एम स्पेसिफाइंग एनी वैल्यू टू एनी वेरिएबल, फिक्स्ड वैल्यू स्पेसिफाई करती हूँ, तो अगर वो 0 to 9 की कॉम्बिनेशंस के बीच में आती है तो वो डेसिमल का फॉर्म की कैटेगरी में. इफ आई एम असाइनिंग एनी वेरिएबल टू ऑक्टल टाइप ऑफ वैल्यू, तो वो आपको उसको रिप्रेजेंट करना है, तो आपने ओ और फिर फॉलोड बाय द जीरो, सॉरी 0 and then you can use O symbol, और उसके बाद later on you can specify any value for that. Hexadecimal में अगर आपने fix करना है कोई value को, तो in this way you can store the value. तो ये सारी के सारी literals क्या होते हैं, constant value. If in the beginning if I am specifying any value to any variable, तो अगर मुझे कोई octal value अगर उसमें specify करनी है, और if I want to store any hexadecimal value, तो मैं इस form में उसको store करूँगी. ऑब्वियसली हेक्साडेसिमल ये सारे के सारे नंबर सिस्टम की कैटेगरी में ही आते हैं. और उसके बाद तो यहाँ पर उसने प्रिंट में देखो, मैंने यहाँ पर लिखा क्योंकि मैंने अल्फ़ाबेट लिख रही हूँ, तो यहाँ पर उसने एरर दिखाना चाहिए था ना, वो नहीं दिखाया बिकॉज उसने अपने आप ही उस चीज़ को असाइन कर दिया, चेंज किया उसने वैल्यू. एक किसको रिप्रेजेंट करा, अभी बताया 0 to 9 ऑनवर्ड्स जो वैल्यूज़ आ रही हैं वो 10 to 15 तक वो आपका हेक्साडेसिमल की फॉर्म में है. आई हैव स्पेसिफाइड वन वैल्यू 0x और फिर उसके बाद आई हैव स्पेसिफाइड एनी अल्फ़ाबेट. नॉर्मली मैं कभी असाइन, सपोज इफ आई एम असाइनिंग एनी करेक्टर टाइप वैल्यू टू एनी वेरिएबल, सपोज मैंने यहाँ पर कैपिटल बी लिखा, इट विल शो मी एरर बिकॉज यू कॉन्ट असाइन एनी वैल्यू. अगर आपने अल्फ़ाबेट के फॉर्म में करनी है, यू हैव टू इनक्लोज इन द सिंगल कोड और इन द डबल कोड, यही होता है नॉर्मली. पर अगर मुझे कोई अगर हेक्साडेसिमल वैल्यू अगर मैं किसी वेरिएबल को असाइन करती हूँ विच इज ऑफ न्यूमरिक टाइप, नंबर टाइप की है, ये देखो ये सारी आपकी नंबर टाइप की वैल्यूज हैं, अगर मुझे किसी वेरिएबल को अगर असाइन करनी है तो आप कैसे करोगे, आपने सिर्फ उस वेरिएबल का सिंबल, अब सपोज मैंने यहाँ पर वैल्यू ओ से स्टार्ट होगा और मैंने यहाँ पर स्मॉल ओ से आई कैन स्पेसिफाई एनी वैल्यू, इट विल शो मी दैट वैल्यू ऑक्टल की फॉर्म में, तो उसने एरर नहीं शो किया क्योंकि मैंने ओ भी लिखा, यहाँ पर चीज़ें भी आई, तो बाय डिफॉल्ट तो उसने एरर शो करना चाहिए बिकॉज आई हैव स्पेसिफाइड द न्यूमरिक वैल्यू टू दैट वेरिएबल. मैम वो 0x5 0o5 या o5 o x5, ये 0 है, 0 है यहाँ पर, 0 से अगर आप कोई वैल्यू स्पेसिफाई कर रहे हो 0 और उसके बाद x कर रहे हो, तो वो उसके लिए वो न्यूमरिक वैल्यू है. न्यूमरिक वैल्यू के बाद यू कैन स्पेसिफाई एनी थिंग दैट इज़ अप टू यू, क्योंकि अगर 9 से बिलो रखोगे तो देन ऑब्वियसली इट विल प्रिंट दैट वैल्यू एज इट इज़. अगर 9 से ज़्यादा, क्योंकि नॉर्मली हम अगर किसी भी वेरिएबल को अल्फ़ाबेट असाइन करेंगे
और अगर मैंने उसको इनक्लोज नहीं किया अगर f से ज्यादा लिखेंगे तो f से ज्यादा लिखोगे तो वो उसका कुछ और डिफरेंट सिस्टम फॉलो करेगा. ये देखते हैं यहाँ पर आपको एक पूरी टेबल शो करूंगी कि वो कैसे आपके रिप्रेजेंटेशन करता है उसका. यहाँ तक f तक यानी कि 15 के बाद तो वो सेम रखेगा, उसके बाद वो डिफरेंट नंबर सिस्टम को फॉलो करेगा. मैम अगर ऑक्टल फॉर्म में 8 से ज्यादा हो गया तो? हाँ तब भी ले लेगा वो, ऐसा नहीं है, पर उसका जो रिप्रेजेंटेशन करना है वो डिफरेंट हो जाएगा. हमें अभी तक क्योंकि हम इतने सारे नंबर की कॉम्बिनेशंस को लर्न नहीं कर सकते, फॉर द टाइम बीइंग हमने सिर्फ यहीं तक रखा. उसके बाद वो कुछ और सिस्टम को, हर एक नंबर को वो पीछे अलग नंबर सिस्टम फॉलो करता है टू स्टोर द वैल्यू ऑफ सम अदर वैल्यू. सपोज मैंने यहाँ पर 8 में रखते हैं या हम यहाँ पर 0 O X, यहाँ पर सपोज मैंने 76 लिया तो वो 76 वैल्यू स्टोर नहीं करेगा, इट विल स्टोर सम अनदर वैल्यू. तो वो एक इसकी पूरी टेबल है कोडिंग के फॉर्म में. हम सारा हेक्साडेसिमल वैल्यूज को रिट्रीव करना देखेंगे कि कंप्यूटर बियॉन्ड 16 वैल्यूज के बाद यानी कि 15 के बाद वो सारे के सारे वैल्यूज को कैसे किस कौन कौन से नंबर से स्टोर करके चलता है. और फिर हम लेटर ऑन जब हम लूपिंग का कंडीशंस का कर लेंगे तब मुझे रिमाइंड करवा देना कि मैम अब इसमें कोड में हम चेक करते हैं कि हम हेक्साडेसिमल वैल्यू सारे सारी के सारी कैसे प्रिंट कर सकते हैं. आपकी बुक में भी होगी तो नेट पे भी अवेलेबल है. हेक्साडेसिमल फॉर्म्स को नेट पे एक्सप्लोर करना, सारी के सारी आपकी वैल्यूज को शो कर देगा. 35 को वो पीछे इंटरनली कैसे रिप्रेजेंट करता है, 78 को वो कैसे कर रहा है, 105 को वो कैसे रिप्रेजेंट करता है इन हेक्साडेसिमल फॉर्म. क्योंकि हम सिर्फ अभी तक सिर्फ यहाँ तक लिमिटेशन है कि ये इसका सिस्टम यही है, 16 डिजिट्स को फॉलो करेगा और यहीं तक लिमिट है. उसके बाद वो हर नंबर को अलग फॉर्म में प्रिंट करता है और इतना सारा हम लर्न नहीं करते हैं. तो नॉर्मली कंप्यूटर ऑटोमेटिकली उनको हर एक नंबर को अलग अलग वैल्यूज असाइन कर देता है बियॉन्ड दैट लिमिट. सेम ऑक्टल फॉर्म बुक में स्ट्रिंग लिटरल के ऊपर क्या लिखे? स्ट्रिंग लिटरल बेटा जो वैल्यूज स्ट्रिंग लिटरल में, यहाँ पर आपको बताया था कि जो वैल्यूज आपकी कॉन्स्टेंट है वो स्ट्रिंग लिटरल की कैटेगरी में आती है. तो यहाँ पर हमने स्ट्रिंग लिटरल में ये लिखा था कि जो भी चीज़ को आप कोड्स में एनक्लोज करते हो वो आपके स्ट्रिंग लिटरल की फॉर्म में आती है. कोड्स आपके सिंगल कोड भी हो सकता है, आपका डबल कोड भी हो सकता है और ट्रिपल कोड भी हो सकता है. तो ये आपको स्टार्टिंग है, बिगिनिंग है. फर्स्ट क्लास में भी बताया था कि इफ़ यू आर इनक्लोजिंग एनीथिंग इन द सिंगल कोड और इन द डबल कोड दैट कम्स अंडर द स्ट्रिंग कैटेगरी. और अब स्ट्रिंग की कैटेगरी में है और इन द बिगिनिंग यू आर फिक्सिंग योर वैल्यू. लिटरल का मतलब क्या होता है? वी आर प्रोवाइडिंग अ फिक्स्ड वैल्यू एंड आफ्टर दैट वी डोंट वांट टू चेंज दैट थिंग. तो वो आपका लिटरल आता है. लिटरल का मतलब ही यही होता है कि आपकी चीजें कॉन्स्टेंट है. यहाँ लिखा था दैट हैव अ फिक्स्ड और कॉन्स्टेंट वैल्यू, यानी कि आपने इन द बिगिनिंग यू हैव फिक्स्ड द वैल्यू कि मेरी ए की वैल्यू ट्रिपल एफ होगी. तो आपने फिक्स कर दिया तो ऑब्वियसली इन द थ्रू आउट प्रोग्राम ए की वैल्यू फिक्स रहेगी बिकॉज वी आर नॉट चेंजिंग दैट वैल्यू. सपोज मैंने यहाँ पर इन द बिगिनिंग आई हैव फिक्स द वैल्यू कि ए की वैल्यू 5 होगी एंड बी की वैल्यू 4 होगी. तो मैंने क्या किया, आई हैव स्पेसिफाइड हेयर न्यूमरिक टाइप वैल्यू जो फिक्स्ड है लिटरल की कैटेगरी में. तो हेयर 5 विल बिहेव एज अ लिटरल, 3 विल बिहेव एज अ लिटरल. यानी कि जिसकी वैल्यू इन द बिगिनिंग यू हैव फिक्स्ड तो वो आपकी लिटरल की कैटेगरी में आती. तो लिटरल में आपका यहाँ था, ये था स्ट्रिंग लिटरल बिकॉज हेयर आई हैव स्पेसिफाइड अ फिक्स्ड वैल्यू एंड इन कोट्स सिंगल कोट में स्पेसिफाई करो और इन डबल कोट स्पेसिफाई करो, मल्टी लाइन में स्पेसिफाई करो और इन ट्रिपल कोट स्पेसिफाई करो, दैट इज प्योरली अप टू यू आप कैसे स्पेसिफाई कर रहे हो. बट आप उसकी वैल्यू को फिक्स कर रहे हो, यू आर नॉट टेकिंग एनी वैल्यू फ्रॉम द यूजर. यहाँ पर मैं यूजर से कुछ नहीं ले रही हूँ, मैंने जो भी लिखा मैंने फिक्स कर दिया. मैंने यहाँ पर हेलो लिखा तो ये मेरा फिक्स हो गया. सॉरी यहाँ पर मैंने जो फिक्स लिया यहाँ पर मेरी वैल्यू फिक्स हो गई. तो मैंने यहाँ पर कुछ चेंज नहीं कर रही हूँ. तो जब आप कुछ चेंज नहीं कर रहे यू आर नॉट टेकिंग एनी वैल्यू फ्रॉम समबडी एल्स. समबडी एल्स का मतलब जैसे किसी कंप्यूटर में जब आप व्हेन यू आर डूइंग एनी एंट्री तो दैट फॉर्म और द जो भी आपका एनवायरनमेंट है इट अलाउज यू दैट यू हैव टू एंटर समथिंग इनटू इट. तो वो क्या कर रहे हो, आप यूजर से वैल्यू ले रहे हो और यूजर से वैल्यू कुछ भी हो सकती है. पर हेयर आई एम नॉट टेकिंग एनी वैल्यू फ्रॉम एनी वन, आई एम जस्ट फिक्सिंग अ वैल्यू कि ए की वैल्यू वो आपकी हेलो रहेगी. इफ यू वॉन्ट टू टेक यहाँ पर
डेसिमल वैल्यू, तो आपकी यहाँ पर वो फ्लोट वैल्यू रहेगी, पर फ्लोट किस में आता है, न्यूमरिक की वैल्यू में, नंबर्स की वैल्यू कैटेगरी में आता है। और नंबर्स में कौन सा है, ये आपका डेसिमल वाला नंबर है। तो आपका यहाँ पर हमने किया कि न्यूमरिक लिटरल कौन से होते हैं, आपका इंटीजर भी हो सकते हैं यानी कि होल नंबर्स भी हो सकते हैं, उसमें साइन भी हो सकता है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकते हैं। फ्लोट लिटरल्स वो होते हैं जिसमें आपके नंबर्स के साथ साथ आपका डेसिमल भी चलता है। तो यहाँ हमने इंटीजर कैटेगरी में हमने ऑक्टल किया, हेक्साडेसिमल और डेसिमल, और उसके बाद फ्लोट की कैटेगरी में आपका ये आते हैं जिसमें नंबर के साथ डेसिमल हो सकता है, एक्सपोनेंट की फॉर्म में भी हो सकते हैं वो, आपकी लिमिट्स अगर इंक्रीज होती है तो। कॉम्प्लेक्स में जो हम यहाँ पर इमेजिनरी और रियल नंबर्स को लेते हैं जो हमारी एक्सप्रेशन की फॉर्म में आते हैं, तो ये सारे के सारे आपके फ्लोटिंग लिटरल की कैटेगरी में आते हैं, और थर्ड आपका कॉम्प्लेक्स की फॉर्म। तो ये सिर्फ आपकी आइडेंटिफिकेशन है कि हाउ यू आर पासिंग अ वैल्यू टू एनी वेरिएबल। थर्ड इज बुलियन लिटरल जो ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में होता है कि अगर ये चीज़ होगी आइदर ट्रू होगी और ये चीज़ होगी तो फॉल्स होगी। तो इससे रिलेटेड हम आगे करेंगे, इज और इन का कॉन्सेप्ट करेंगे, तो उसमें आपका ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में यू विल गेट द आंसर। एंड थर्ड इज द स्पेशल लिटरल, वो नन होता है, नॉर्मली नन आपका कंप्यूटर की फॉर्म में ये किसी वैल्यू का एब्सेंस यानी कि उसमें कुछ नहीं, नन दैट डजंट मीन कि यू आर नॉट प्रोवाइडिंग एनी वैल्यू बट इट इज अ एम्प्टी लीगल वैल्यू कंप्यूटर में। बोलो मैम, हम पास भी तो यूज कर सकते हैं। हम क्या यूज कर सकते हैं, पास? यस बेटा, पास है ना जंप स्टेटमेंट होती है। पास का मतलब होता है कि इफ समथिंग आई हैव स्पेसिफाइड एनी कंडीशन, इफ दैट कंडीशन विल नॉट वर्क देन इट विल जस्ट स्किप दैट थिंग। स्किप करना और नन वैल्यू बोथ आर डिफरेंट थिंग्स। नन का मतलब होता है कि यहाँ पर कुछ भी नहीं है, नन दैट डजंट मीन कि आपका बिल्कुल ब्लैंक है, पर इसका मतलब होता है कि वो एम्प्टी लीगल वैल्यू है कंप्यूटर की फॉर्म में, यू कांट रिप्लेस। ब्लैंक का मतलब जैसे हम वाइट स्पेसेस देते हैं, जीरो भी एक वैल्यू होती है कंप्यूटर की फॉर्म में, और अगर आप चाहते हो कि कंप्यूटर इसमें कुछ भी वैल्यूज नहीं प्रिंट करे तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं नन। लेटर ऑन हम करेंगे कहाँ कहाँ पर वो नन को प्रिंट करता है और कैसे वो प्रिंट करता है कंप्यूटर। एब्सेंस ऑफ वैल्यू का मतलब होता है एम्प्टी लीगल वैल्यू। दैट डजंट मीन कि वो वाइट स्पेस है, दैट डजंट मीन कि उसमें जीरो वैल्यू है, इसका मतलब होता है एम्प्टी लीगल वैल्यू। मतलब खाली है पर लीगल है, दैट मीन्स मैंने कुछ अपना प्रोग्राम एग्जीक्यूट किया है और वो प्रिंट नन कर रहा है, इसका मतलब मैंने उसको अलाउ किया है कि यहाँ पर वैल्यूज एम्प्टी रहे। स्किप करना समथिंग एल्स, मैं चीज़ों को स्किप कर रही हूँ तब हम पास करते हैं, जब मुझे नहीं पता। नॉर्मली हम क्विज में करते हैं कि व्हेन वी आर पासिंग एनीथिंग, स्किपिंग एनीथिंग वो अलग चीज़ है। स्किपिंग का मतलब दैट डजंट मीन कि हम एम्प्टी कर रहे हैं वो चीज़ों को, ये अलग अलग टर्म्स हैं। स्किप करना छोड़ना होता है, लीव करना। ब्लैंक का मतलब होता है वी आर पुटिंग सम ब्लैंक स्पेस, वाइट स्पेस जिसको हम कहते हैं। जीरो इट्सेल्फ अ वैल्यू तो वो एम्प्टी नहीं होती। नन का मतलब होता है कि अगर मैंने ये चीज़ें नहीं की, इफ माय थिंग्स आर नॉट रिटर्निंग समथिंग, कुछ वैल्यूज नहीं दे रहा तो इट विल रिटर्न नन। नन का मतलब कि मेरा प्रोग्राम कुछ नहीं कर रहा है, बट इट इज प्रिंटिंग डूइंग समथिंग, तो वो आपका नन। मैम पीरियड इज ओवर मैम, दोबारा नेक्स्ट क्लास मैम, वी हैव टू जॉइन आवर नेक्स्ट क्लास। हाँ हाँ, मुझे भी मेरी क्लास नेक्स्ट शुरू हो गई है। वेट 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 वेट, लेट मी टेक द अटेंडेंस एंड देन यू कैन लीव। नाउ बेटा स्टार्ट लिविंग, स्टार्ट लिविंग। थैंक यू मैम।